दोस्तों आज हमारे पास एचपी का लैपटॉप है जिसे हम खोलने जा रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। ये अपने आप हीट होके गर्म हो जाता है और इसको हम खोल के इसमें सीपीयू में थर्मल पेस्ट लगाएंगे, उसके बाद इसको हम ट्राई करेंगे। थैंक यू। तो इसे खोलने के लिए सबसे पहले हम इसका कीबोर्ड निकालेंगे। तो ये बहुत ही पुराना लैपटॉप है, इस वजह से इसके कीबोर्ड के ऊपर बहुत सारे पिन लगे होंगे जिन्हें हम दबा दबा के इस कीबोर्ड को निकाल लेंगे। इसके अंदर कुछ ऐसे करके चिप लगी होगी, पत्ती लगी होगी, इसको क्लिक करके निकाल लेना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने इसका कीबोर्ड निकाल लिया है। अब हम इसको बंद करेंगे और इसके पीछे से सारे नट इसके निकाल लेंगे। ये बहुत पुराना लैपटॉप है इसलिए हमने इसका हार्ड ड्राइव जो है, ये रैम है और ये अपना ब्लूटूथ है और इसके सारे नट्स हमने खोल लिए हैं, बैटरी भी निकाल ली है। अब हम इसे धीरे धीरे से इसका जो ऊपर का पार्ट होता है उसे भी निकाल लेंगे। इसे खोलने के लिए सबसे पहले हमें इसे भी निकालना पड़ेगा क्योंकि पिन इसको खोलना पड़ेगा और इसको निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने हार्ड ड्राइव निकाल ली है। अब हम इसका ब्लूटूथ निकालेंगे और इस पूरे को पैनल को खोल लेंगे। तो दोस्तों हमने ये अपना जो एचपी का लैपटॉप है उसे खोल लिया है। अब हमें इसे थर्मल पेस्ट लगाने के लिए इसको दूसरी साइड से देखना पड़ेगा। उसके लिए इसके सारे जो नट्स हैं उन्हें खोलने पड़ेंगे। सो खोलते हैं इसे। तो दोस्तों देखो हमने सारा लैपटॉप के जो मदरबोर्ड है निकाल लिया है। अब ये है अपना प्रोसेसर। यहाँ पे हमें इन चारों नटों को खोल के इसके अंदर अपन को थर्मल पेस्ट लगाना है और इसको वापस से फिर बिल्ड करेंगे। ये है हमारा लैपटॉप। तो दोस्तों इसको संभाल के खोलना है, धीरे धीरे चारों नटों को ध्यान से खोलना है, एक साथ खोलना है क्योंकि इनमें स्प्रिंग लगी है। अगर आपने एक दो खोल दिए उसके बाद आप खोलने गए तो हो सकता है ये फंस जाएं, तो जानकारी को ध्यान रखें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये हमने खोल लिया है। अब इसकी जो थर्मल पेस्ट है वो पूरा ख़राब हो चुका है, वो पूरी तरह से फैल चुका है, वो ठीक से काम नहीं कर रहा था। इस वजह से हमारा लैपटॉप जो वो हीट कर रहा था और लॉक भी हो जा रहा था। तो अब हम इसे अच्छे से साफ़ करेंगे और इसमें अपना थर्मल पेस्ट लगाएंगे और हो सके तो इसकी भी खोल के साफ़ सफाई कर ले फ़ैन की, ताकि जो भी अपनी की हीट है वो आराम से निकलती रहे। तो आगे देखते हैं। इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने ये थर्मल पेस्ट जो है वो प्रोसेसर में रख दिया है। अब इसको इसके फ़ैन को यहाँ पे इस तरह से लगा देंगे। इस तरह से फ़ैन को यहाँ पे लगा देंगे और इसको असेंबल करने की कोशिश करेंगे। तो हमने इसे अब लगा दिया है, अच्छे से नट्स को कस दिया है। अब हम इसे इस लैपटॉप में असेंबल करेंगे। इसके अब सारे बॉडी पार्ट्स हम लगा देंगे जहाँ से उनको निकाला था। ब्लूटूथ वाला लगाएं। अब यहाँ पे हमारा जो ब्लूटूथ निकाला था वो यहाँ पे लगा देंगे। लगा दें, इसको कसना पड़ेगा, उसमें भी नट था। तो हमने इसमें अभी
सारी चीज़ें लगा दी, सिर्फ बैटरी लगाना बाकी है। सो हम यहाँ पे आपको अपनी बैटरी लगा देते हैं और अब हम इसे चेक करेंगे। पलट जैसे कि हम देख पा रहे हैं हमारा लैपटॉप जो है वो ओपन हो गया है और अब हमें इसके बाकी के सारे पार्ट्स लगा देंगे और इसी के साथ हमारा जो प्रोसेस थी हमारी जो थर्मल पेस्ट लगाने की वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों लगभग हमें 2-3 घंटे हो गया है और इस लैपटॉप को चलाते हुए, और ये अब अच्छे से वर्क कर रहा है, बार बार ऑफ नहीं हो रहा है, नहीं तो ये इतने आधा से 1 घंटे के अंदर ऑफ़ हो जाता था। सो हमने जो थर्मल पेस्ट लगाया प्रोसेसर में और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया। थैंक यू।